एक्रापोविक एग्जॉस्ट में से डीबी किलर हटा दो तो पल्सर इतना क्रेजी साउंड करेगी, मैंने सोचा नहीं था। मैं और मेरा भाई लेके आए अपनी पल्सर को साउंड टेस्ट करने और इस बार हमने डीबी किलर रिमूव कर दिया है और बाइक की लुक देखो कितनी मस्त आ रही है और भाई का रिएक्शन बहुत औसम है। और ये सुनो इसकी पटाखा साउंड। हम बहुत ही सुनसान जगह आए हैं तो डोंट वरी। और अब सुनो इसके क्रेजी फ्लाई बाय साउंड। ऐसे ही क्रेजी मोड्स के लिए जरूर फॉलो करें।